एक छोटा बच्चा खेलते खेलते रेलवे ट्रैक पर चला जाता है। दूर से ट्रेन की सीटी सुनाई देती है। सब लोग चिल्लाते हैं, बचाओ बचाओ। हेलो रोबोट दौड़ते हुए आता है, हिम्मत से काम लेता है और बिना रुके वो पटरी पर कूद जाता है। ट्रेन तेजी से पास आ रही होती है। बच्चा रोने लगता है, बच्चे को अपने बाहों में उठा लेता है और पटरी से बाहर कूदता है। लोग इकट्ठा हो जाते हैं और बच्चे की जान बच जाती है। कहते हैं, तुम भी फरिश्ते से कम नहीं हो। तुम भी बच्चों की मदद करते हो तो वीडियो लाइक करें और सब्सक्राइब जरूर करें।